2010 अल्टीमा। ये है स्टार्टिंग सॉकेट, डायग्राम है स्टार्टर मोटर का। और ये है पेज, फर्स्ट पेज ये है ECM का पिन आउट है ये फर्स्ट पेज। इसके बाद ये सेकंड पेज है, सेकंड पेज। और ये है आपका थर्ड पेज, थर्ड पेज। ECM पिन आउट है, वायरिंग डायग्राम ECM के लिए। निसान अल्टीमा 2010 मॉडल, 10-11 सेम ही है। ECM पिन आउट, ठीक है। इसको रखना है तो इस तरीके से आएगा, फर्स्ट देन सेकेंड, थर्ड, लास्ट फोर्थ। तरीके से यहाँ से स्टार्ट है फर्स्ट, देन सेकेंड, देन थर्ड पेज, ये फोर्थ पेज।